बलोच मुसाफिर के चैनल पर आने के लिए आपका शुक्रिया। इस वक्त हम नखोन नायोक में हैं। नखोन नायोक प्रोविंस बैंकॉक से तकरीबन 1 घंटे के मुसाफत पर है, 1 घंटे के फासले पर है। और ये बहुत खूबसूरत इलाका है। यहाँ पर आबशार हैं, वाटरफॉल्स जिनको हम इंग्लिश में कहते हैं, और आबशार उनको उर्दू में कहते हैं। तो ये बहुत अच्छा इलाका, काफ़ी खूबसूरत इलाका है और जंगल है यहाँ पर, आप जैसे देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, आपको ले चलता हूँ मैं, कि आप खुद देख सकते हैं और आप यहाँ पर पानी की आवाज़, पानी की शोर सुन सकते हैं। ये इलाका तकरीबन मतलब ये रेनी सीज़न में, जो बारिशों के दिनों में यहाँ पर पानी काफ़ी होता है और लोग ज़्यादा इसी मौसम में आते हैं, रेनी सीज़न में। मतलब सितंबर अक्टूबर ये महीना यहाँ के लिए बहुत अच्छा है। नाखन नायक आने के लिए आपको या तो आप टैक्सी हायर कर सकते हैं, लेकिन आपको टैक्सी बहुत महंगा पड़ सकता है क्योंकि ये इलाका बहुत दूर है। और टैक्सी आपको, मुझे नहीं लगता कि कोई टैक्सी आपको यहाँ तक छोड़ आए। लेकिन आप इसके लिए आपको वैन मिल सकता है आसानी के साथ। आप किसी भी वैन में आ सकते हैं। आपको मैं बताऊं कि आप कहाँ से वैन ले सकते हैं नाखन नायक आने के लिए। अगर आप मेरे पहले वीडियोस देख चुके हैं तो आपको पता भी होगा, जैसे मैंने कहा था, बैंकॉक पे आप कहीं पर भी रह रहे हों, आपका होटल या गेस्ट हाउस कहीं पर भी हो, तो आप बीटीएस के थ्रू कहीं पर भी आराम से जा सकते हैं। सो नाखन नायक जाने के लिए आप सबसे पहले बीटीएस पर जाएं और वहाँ विक्ट्री मोन्यूमेंट मतलब उतर जाएं। आप विक्ट्री मोन्यूमेंट के लिए आप बीटीएस का टिकट लें। विक्ट्री मॉन्यूमेंट ट्रेन स्टेशन या बीटीएस स्टेशन पर उतरने के बाद आप नीचे उतरें और रोड क्रॉस कीजिएगा। रोड की दूसरी तरफ आपको वैन्स खड़ी हुई मिलेंगी। आप किसी से भी पूछ लीजिए कि आपको नाखन नायक जाना है, तो आपको बता देंगे कि किस वैन पर जाना है। और 1 घंटे के वैन जर्नी के बाद आप यहाँ पर होंगे इस जंगल में। इस वक्त हम डैम पर हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। डैम का नाम है कुंडान प्रकान चौन डैम। ये मतलब उसी इलाके से ज़्यादा दूर नहीं है जहाँ पर हम गए थे। वाटरफॉल से ज़्यादा दूरी पर नहीं है, लेकिन यहाँ पर आने के लिए भी आपको वैन या किसी और छोटे से गाड़ी के ज़रिए यहाँ पर आना होगा। लेकिन ज़्यादा दूर नहीं, मतलब आपको सिर्फ 20 बात देने पड़ेंगे, 20 बात आपको देने पड़ेंगे यहाँ तक आने के लिए। और ये बिल्कुल शहर के अंदर है।
क्योंकि ये डैम है जो शहर को पानी पहुंचाता है, तो ये ज़्यादा शहर आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो व्यू है, सिटी व्यू आपको यहाँ से नज़र भी आएगा। बहुत खूबसूरत डैम है ये। आप वीडियो देखते रहिए और एज ऑलवेज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जितना भी आप शेयर कर सकते हैं शेयर कीजिएगा। और यस, सब्सक्राइब और मैं जब मेरे पिछले वीडियोस हैं आप वो भी देख सकते हैं। आप प्लेलिस्ट में जाइएगा मेरे चैनल के, तो आपको और दूसरे वीडियोस भी मिलेंगे। और एक बार फिर मैं आपको अपने चैनल पर आने के लिए वेलकम करता हूं। आप आते रहिएगा, आपको नए नए वीडियोस तकरीबन हर रोज़ देखने को मिलते रहेंगे।